Being an Indian YouTuber tag, what a tag it is, and I never knew that one existed also. But yes, if you are following me, I'm on the spree of doing some interesting tag videos. So I happened to come across this one. So I thought, let me just sit down and casually do this one because काफी interesting लग रहा था मुझे. So let's get started and you will know more about me being how it's being an Indian YouTuber. Now काफी पुरानी वीडियो देखी थी मैंने जब मैंने इस टैग को डिस्कवर किया. That was by Aditi Dixit. And this video itself is 3 years old. And मैंने ऐसी वीडियो कभी भी अपने चैनल पे नहीं की है. तो चलिए शुरू करते हैं, because there are total 16 questions and I don't know how things will turn out because frankly speaking, I have not prepared for this tag. Number one, who tagged you and whom do you tag? Now nobody has tagged me here. Very easy question. I'm really happy about it. Nobody has tagged me, but I would like to tag like my life, my rules. And if anybody else is interested in doing this tag, do it because I think it's gonna be a little exciting. Number two, what is your channel name and what does it mean? Now, iska answer maine kai baar apne Q&A mein bhi diya hai. My channel name is Bronzing Geek. And why is it Bronzing Geek? Because bronzing comes from bronzer. I'm a bronzer junkie. I love bronzers. And geek has completely come out of my Bluetooth name. Now in my college, in my school, I was more of a studious girl, always into books, attending lectures, not bunking. So my friends ne mera naam geek rakh diya tha, and from there that geek has come because I've heard this word a million times in my life. So yes, that's how Bronzing Geek. Number three, what kind of videos do you make? Mostly skincare, makeup, and sometimes awareness videos. And I do at times end up making videos on jewelry or maybe some comfort wears or maybe fashion hauls. Or yes, I've just started my Amazon hauls too. So it's a mix of a lot of things, but majorly my channel is all about skincare and makeup. Number four, what motivated you to be a YouTuber? Now, what motivated me to be a YouTuber? Okay, the one major thing motivated me to be a YouTuber is that when I was a subscriber, and I am a subscriber of many YouTubers, there were certain reviews which I saw. I bought products and I was highly disappointed. And that time mujhe bilkul knowledge nahi thi ki ye kuch PR भी होता है, स्पॉन्सर भी होता है, पेड भी होता है, फ्री प्रोडक्ट भी मिलता है. ये सब मुझे कुछ नहीं पता था. सीरियसली आई वाज जीरो ऑन दिस. एंड देन आई यूज्ड टू जस्ट वॉच यूट्यूब वीडियोस एंड आई वाज अ फ्री वेला पर्सन. सो वन ऑफ माय फ्रेंड्स सजेस्टेड मी, व्हाई डोंट यू ओपन योर यूट्यूब चैनल. दैट्स हाउ आई गॉट द आइडिया ऑफ ओपनिंग इट. एंड द मोटिवेशन बिहाइंड माय चैनल टू स्टार्ट एग्जैक्टली, definitely I would give it to three people, would be Antariksha Fitness. You know, she is a YouTuber herself and she has a big new channel, first person. Second, one of my very closest friend, Rekha Shukla. And last but not the least, definitely my husband, because he was like, do it, just do it, don't think about what will happen in the future, he just said, you relate with it, do it. So yes, that's how I became a YouTuber. Number five, how long have you been doing YouTube? Almost it's gonna be 3 years now. तो काफी लंबा time निकल गया है, but I would say मैंने दूसरे साल में थोड़ी continuity कम हो गई थी because I was pregnant, then I was delivering all that. So mostly if I would say that it is going to be 3 years, but ये पिछला एक साल मैंने काफी put in किया है अपने YouTube channel. Number six. Do your family and friends know about your YouTube life? Yes, everybody knows it, and there are a lot of people who don't know, but I will never tell them that I'm a YouTuber or a content creator because I just don't like talking about my work with other people. If they know it, it's a good thing. But family, friends ko sabko pata hai that I am a YouTuber. Eight. Are there any earnings through YouTube? Frankly speaking, my channel got monetized this June itself. तो अर्निंग के नाम पे जीरो, नथिंग इज देयर एट दिस पॉइंट. एज इन व्हेन जैसे चैनल ग्रो होता रहेगा, मोनेटाइजेशन थोड़ा लंबा टाइम हो जाएगा, देन आई थिंक आई विल स्टार्ट अर्निंग. बट एट दिस पॉइंट नहीं है बिकॉज माय चैनल इटसेल्फ गॉट मोनेटाइज्ड इन जून 20. नंबर 9, इफ यू वर गिवन अ चॉइस बिटवीन यूट्यूब एंड जॉब, व्हाट विल यू चूज?
At this point, definitely YouTube, not a job. And अगर मेरे पास बेबी नहीं भी होता तो भी मैं जॉब नहीं चूज करती, मैं यूट्यूब ही चूज करती, बिकॉज ऑफ वन ब्लेटेंट रीजन दैट आई एम मोर ऑफ अ फैमिली पर्सन एंड आई लाइक टू बी होम. आई लाइक टू रिसीव माई हस्बैंड व्हेन ही कम्स इन द इवनिंग. आई लाइक टू बी इन द हाउस एंड डूइंग थिंग्स फॉर द हाउस. मैं काफ़ी पढ़ी लिखी भी हूँ. आई हैव वर्स्ट वर्किंग, बट यूट्यूब इसलिए बिकॉज ये मेरे कम्फर्ट जोन में है, इससे किसी को फर्क नहीं पड़ेगा एंड मेरी पर्सनल लाइफ इम्पैक्ट नहीं करेगी. बिकॉज आई एम दैट काइंड ऑफ अ पर्सन हु कैन गेट अ रियल वर्कहॉलिक. बिकॉज जब मैंने शादी नहीं की थी और मैं जब काम कर रही, इट वॉज अ टिपिकल वर्कहॉलिक वुमन. बट आई थिंक आई हैव मेड अ राइट डिसीजन ऑफ नॉट वर्किंग आफ्टर माई मैरिज एंड टेक अ ब्रेक कम्प्लीटली. बिकॉज माई हस्बैंड इज इन अ जॉब वेर ही कीप्स मूविंग एवरी ईयर एंड आई वुड लाइक टू बी विद हिम रादर सिटिंग इन वन अदर स्टेट. ही इज मूविंग टू अनदर स्टेट. So I am a person who wants to be with my husband and now I have a kid also. So obviously anytime YouTube over my any job which where I have to go out and do a job. So yes, no job at this point. Number 10. Who are your favorite YouTubers? Now this is a very nasty question. It can be a good question for many, but favorite YouTubers, mera bahut YouTubers aa jaate hain, but favorite bolu to मेरे लिए फेवरेट वो होता है जिसकी व्यूज या रिकमेंडेशंस या सजेशंस मैं मानूं या मेरे लिए वो कोई फायदा करे. ऐसा नहीं कि फेवरेट तो फिर 50,000 हो सकते हैं. तो माय फेवरेट यूट्यूबर विल बी स्ट्रेट अप अंतरिक्षा, बिकॉज शी इज द वन पर्सन जिसको मैं ब्लाइंडली फॉलो कर सकती हूँ. तो अगर इफ आई हैव टू बाय एन आई शैडो पैलेट, आई नो विच चैनल आई टू अंतरिक्षा. एंड frankly speaking at this point hers is the only channel I follow for any kind of makeup, because she does all updated reviews. Aur agar aap unka channel nahi check kiya hai to it's better you check out her channel, because I take her recommendations very seriously. And yes, she is one of my favorite YouTubers. Number 11, according to your experience, what does it take to be a YouTuber? It is a lengthy question. Now, it is a short question with a lengthy answer. Now, according to your experience, what does it take? Frankly speaking, it takes a lot, but not basically visibly taking. Taking means it will take a lot of your time. It will take a lot of your brain. What should I say? A lot of thought process goes into a YouTube video. अगर इसको शॉर्ट में बोलूँ, अगर आपको समझ लो एक यूट्यूबर हो आप, आपको एक वीडियो बनानी है, तो ऐसा नहीं होता कि आप एक कैमरा या अपना फोन या कुछ भी जो डिवाइस है आप खोल के बैठ गए और अपनी वीडियो बना दी और अपनी यूट्यूब पर डाल दी. किसी किसी की तो चल भी जाती है, बट किसी किसी की नहीं चलती. ठीक है, तो काफ़ी सब चीज़ें जाती हैं. हर इंसान का कॉन्टेंट अलग होता है, अलग तरीके की तैयारी होती है. बट ऑल इन ऑल मैं बोलूँगी, एक YouTube वीडियो बनाने के लिए बहुत मेहनत चाहिए. तो आपका टाइम भी लगता है, आपकी एनर्जी भी जाती है, आपका बैंक भी जाता है, बिकॉज ऑफ कॉन्स्टेंटली स्टेयर पे बैठ के वीडियो बनाते हो. तो लॉट ऑफ अदर फैक्टर्स, यू डू गेट मेंटली एग्जॉस्टेड. फिजिकली आई डोंट थिंक सो, मैं एग्जॉस्ट होती हूँ, बट मैं मेंटली एग्जॉस्ट हो जाती हूँ एटलीस्ट. सो बीइंग अ यूट्यूबर इज नॉट ईजी. ये मिसकंसेप्शन बहुत लोग कहते हैं, अरे क्या है यूट्यूब पे वीडियो ही तो डाली है. नो, ऐसा नहीं होता. यू नीड टू फिल्म अ वीडियो, एडिट अ वीडियो, पुट अ वीडियो. ना ये तीनों प्रोसेस इटसेल्फ टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम. एंड व्हेन यू पुट लाइक 3 वीडियोस अ वीक, 5 वीडियोस अ वीक, इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम एंड एनर्जी. सो आई वुड नॉट से इट्स अ स्केरी थिंग, बट इट विल कीप यू रियली बिजी. यू इफ यू डू इट लाइक अ नॉर्मल जॉब, if you take it very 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 seriously and do it like a job, then you will feel that you are actually working and working really hard. And yes, a lot of hours of your life goes into YouTube. So being a YouTuber, yes, it takes a lot of energy, lot of time, lot of your mental it takes a lot from you. But at the end you are happy doing it, because you are doing something which you like doing and nobody is forcing you or asking you. तो अगर मैंने आज मेरी वीडियो जानी थी और मैंने नहीं डाली, देयर इज नो प्रेशर. बट अगर आप इसको एक डेडिकेशन और आप सोच रहे हो कि फ्यूचर में दिस कैन बी अ सक्सेस,
I want to make it as a success by earning some money and getting some sponsorships, then you give a little extra, and then that little extra will take a little extra from you also. So, सब चीजों के pros and cons होते हैं, simultaneously आपको पता चलने लगेगा as you become one. So, मेरे experience के हिसाब से अब तक की मेरी journey बहुत अच्छी रही है being a YouTuber, and I feel it really keeps me busy. And it doesn't give me allow to think any other thing in this world. So I have a very strict routine, or I would say a routine which I follow every day, and I'm really happy. And I do get to spend a lot of time with my family as well as pursue something I absolutely love, being a YouTuber. Number 12. What do you think works, paid content or original? Now both works. पेड कॉन्टेंट वर्क एज इन, अगर पेड कॉन्टेंट है तो आपको भी पैसे मिल जाएंगे, एक वीडियो आपके चैनल पर चली जाएगी और आपने एक प्रोडक्ट के बारे में बात भी कर ली. लेकिन अगर आपने पेड कॉन्टेंट किया है, प्रोडक्ट अच्छा नहीं था, लोगों को ऑलरेडी वो प्रोडक्ट अच्छा नहीं लगा और आपने बहुत ही अच्छी अच्छी वाहवाही कर दी विदाउट इवन यूजिंग द प्रोडक्ट, देन इट कैन एक्चुअली बैकफायर ऑन यू. तो इट एवरीथिंग हैज प्रोज एंड कॉन्स. एंड ओरिजिनल कॉन्टेंट मीन्स देन यू आर नॉट स्केयर्ड ऑफ एनीथिंग. आपने एक प्रोडक्ट खरीदा, आपने रिव्यू किया, इट्स ऑल योर रिस्पॉन्सिबिलिटी. यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर योर ओरिजिनल कॉन्टेंट एंड यू डोंट हैव टू आंसर एनीवन. सो आई पर्सनली बिलीव इन टू मोर ऑफ ओरिजिनल कॉन्टेंट ओवर पेड कॉन्टेंट्स. बट इफ इन फ्यूचर आई विल बी पेड फॉर अ कॉन्टेंट, देन माई एथिक्स और आई वुड से my point should be very clear with the brand that, dude, see, if this is not working, I am not saying good things about this, you don't pay me. That should be the story and that should be the end of it. Because frankly speaking guys, paid contents aajkal sabko offer ho jate hain, chahe wo chhota content creator ho, chahe wo bada content creator ho. It is that kaun agree kar jaye karne ke liye. Aajkal chote content creators bhi agree kar lete hain aur bade content to karte hi hain. क्योंकि सबको लगता है अरे यार अगर छोटी सी इनकम आ रही है तो व्हाट इज रॉन्ग इन इट, बट एट व्हाट स्टेक. सो यू हैव टू डिसाइड. तो देर आर अ लॉट ऑफ टाइम्स व्हेन देर आर ब्रांड्स हू हैव कम टू मी एंड आस्क्ड मी टू रिव्यू देयर प्रोडक्ट्स, कैन बी अ स्किन केयर प्रोडक्ट, मोस्टली स्किन केयर ही होते हैं, मेकअप के लिए मेरे को ज्यादा लोग अप्रोच नहीं करते. तो इफ आई गो बैक टू देम एंड टेल देम नहीं पापा हम तो इसे यूज किए बिना नहीं करेंगे रिव्यू, तो they don't approach me, it's okay. So here things get a little dicey. So paid content ho ya original ho, you have to be real. Like paid hai to bhi main sahi bolungi, original hai to main sahi bol hi rahi hu. To dono ke apne pros and cons hote hain aur aapko ye judgment nahi pass karna chahiye ki acha paid hai to acha hi bolegi na, aisa kuch nahi hota. Kabhi kabhi paid content bhi hota hai lekin product बहुत अच्छे होते हैं, ऐसा कुछ नहीं है. अभी समझो कि मैंने इनस्प्री का कोई प्रोडक्ट रिव्यू किया, समझ लो वो अब बहुत अच्छा है और वो पेड भी है, तो इट्स एन एडिशनल बेनिफिट मी एज अ यूट्यूबर. एंड सेकेंडली यू गेट टू ट्राई अ न्यू प्रोडक्ट, समथिंग व्हिच रियली वर्क्स. सो एज आई सेड, सबके नेगेटिव्स एंड पॉजिटिव्स होते हैं, तो यू हैव टू बी विद ओपन हेड एंड वॉच द रिव्यूज. Don't judge anyone because she or he is getting paid, because मेहनत करते हैं हम. These are the only small source of income we can get. But अभी तक मुझे किसी ने पैसे नहीं दिए रिव्यू करने के लिए. Soon अगर आप लोग की नया कृपा रही हमारे चैनल पे, तो maybe somebody will pay me for the review I would like to do, not for something they would like me to do. तो अच्छा है अगर एक यूट्यूबर को थोड़े पैसे मिल जाएं, बिकॉज सीरियसली गाइस आई एम टेलिंग यू, एक वीडियो बनाने के लिए काफी इन्वेस्टमेंट जाती है. एक रिंग लाइट ले लो, या एक कैमरा ले लो, या एक फोन ले लो, या मेकअप लगा लो, ये सारे प्रोडक्ट्स हम खुद खरीद के लगाते हैं. इट्स अ ह्यूज इन्वेस्टमेंट ऑन वन सिंगल वीडियो. सो इफ वी कैन गेट सम मनी फ्रॉम समवेयर एंड डू समथिंग व्हिच वी लव डूइंग, व्हाई नॉट, नथिंग इज रॉन्ग. इट्स मोर ऑफ अ जॉब व्हिच वी आर डूइंग at our convenience. That's the only thing which we get here. So there's nothing wrong about paid content. Now I think मैंने कुछ ज़्यादा ही आपको ज्ञान बांट दिया है इसके ऊपर. Number 13, which is your most successful video? I would say my most successful video so far is my review on Nile shampoos. ये मैंने I think 2 साल पहले की थी वीडियो और आज भी लोग देखते हैं और आज भी
लोग मुझसे सवाल पूछते हैं और आई थिंक दिस इज द मोस्ट वॉच्ड वीडियो ऑल्सो ऑन माई चैनल. सो दिस इज द वीडियो विच इज लाइक हैज डन रियली वेल. नंबर 14, वॉट एडिटिंग सॉफ्टवेयर एंड फिल्मिंग इक्विपमेंट डू यू यूज? एडिटिंग सॉफ्टवेयर आई यूज फिल्मोरा वंडरशेयर. It's the paid version. I've taken a lifetime Filmora Wondershare. And filming equipment, I use the Canon G7X Mark II. And baki aur kya batau? Then I have a ring light. Then I do have backdrops also, but which I am not using at this point. Main mujhe generally winters mein use karna pasand karti hu because thoda light issue hota hai. So yeah, these are the only filming equipments. I have a lot of tripods, I would say. And at times I do use my phone to capture the swatches, but not basically film with my phone. So these are the minimalist gadgets I use. Number 15, how do you deal with hate or mean comments? Now, hate and mean comments mein bahut difference hai. Hate is like straight at the back that no, this product doesn't work, you are saying it because brand has some sent some product and all that. मुझे समझ नहीं आता, how do you know that brand has sent the product to me? Just because 5 और लोगों ने review डाल दी, so यहाँ पे ना hate comments आना शुरू हो जाते हैं. And then you start saying कि हाँ, everybody has to say the same thing because brand ने सबको PR भेजा है. So that's more of a hate comment, which I don't like it because आप बहुत जल्दी जजमेंटल हो जाते हो जस्ट बिकॉज आपने और दो लोगों को देख ली को रिव्यू करते हो. अरे भाई, अगर कोई प्रोडक्ट नया लॉन्च हुआ है तो मैं भी तो खरीदूंगी ना. मे बी मैं अपने पैसों से खरीद रही हूँ, बाकी को भी यार मिल रहा है, दे आर लकी पीपल. एंड आई एम बाइंग अ प्रोडक्ट एंड आई एम रिव्यूइंग इट फॉर यू. सो जब ऐसे कॉमेंट्स आते हैं तो बुरा लगता है. दूसरा, मीन कॉमेंट्स सब होते हैं जब आपको कॉमेंट लिखने के लिए कुछ नहीं है एंड यू आर रियली अपसेट विद द ब्रांड एंड यू स्टार्ट राइटिंग दोस मीन कॉमेंट्स ऑन माय वीडियोस. जैसे कि मैंने के ब्यूटी के कुछ मैंने तो के ब्यूटी के सारे प्रोडक्ट्स सुने, तो कुछ इक्का दुक्का लोग जिनको कुछ प्रॉब्लम है के ब्यूटी से, आई फील दे विल कम एंड से हाउ कैन यू से इट इज सच अ शीक प्रोडक्ट, हाउ कैन यू से दिस, ये वो फला टिका. आई लाइक डोंट टेल मी ऑल दिस, यू शुड गो एंड टेल दिस टू के ब्यूटी और गो टू द ब्रांड एंड से बिकॉज यू आर बीइंग मीन बाय जस्ट सेइंग सम रैंडम थिंग्स ऑन एनी कंटेंट क्रिएटर्स वीडियो. सो आप जो भी कोई कॉमेंट लिखते हैं ना, तो आप सोचो कि आप वो कॉमेंट क्यों लिख रहे हो कॉन्टेंट क्रिएटर की वीडियो के नीचे. इज इट वर्थ राइटिंग दैट कॉमेंट? कैन शी डू एनीथिंग अबाउट इट? एंड इज इट राइट टू राइट ऑन योर पार्ट टू राइट दैट कॉमेंट ऑल टूगेदर? सो कभी कभी कुछ कॉमेंट्स आपको ब्रांड्स को लिखने चाहिए, ना कि कॉन्टेंट क्रिएटर्स को. तो वहां पर थोड़ा बुरा लगता है, दैट थिंग्स गो रॉन्ग. एंड नो वन आस्क्ड यू कि मैं कैसी लग रही हूँ, ठीक है? और मैं कैसी लग रही हूँ, मैंने क्या पहना है, मैं कैसे बोलती हूँ, मैं नहीं बोलती हूँ, ये मेरी प्रॉब्लम है, ना कि किसी की. अब आप खुद सोचो, आप जिस तरह से बात करते हैं, आप जिस तरह से कपड़े पहनते हैं, आप जिस तरह से रहते हैं, अगर आपको कोई आके ज्ञान बांटने लगे फुकट में, यू विल नॉट लाइक इट. सो ऐसे ही आप एक पब्लिक फोरम पे किसी को इस तरह से बोलना अच्छी बात नहीं होती. इट्स कम्प्लीटली कैरेक्टर शेमिंग, बॉडी शेमिंग, वॉट नॉट, एंड यू आर नॉट डूइंग समथिंग गुड. तो आप जो इतने एजुकेटेड है ना, वहाँ पे आपकी एजुकेशन दिख जाती है. सो ये एक तरीके का अलग हेट है जो मैंने लोगों को देखा है करते हुए बहुत सी. बट मेरे को अगर जब ऐसे कॉमेंट्स आते हैं तो मैं मीन कॉमेंट्स को अच्छा करारा जवाब दे रही होती हूँ मैं एक बार once and for all, and they never reply me on those because they know that I'm correct. Hate when people get abusive or people tries to sham me, then I would not approve their comments. But ऐसा एक ही बार हुआ है, एक ही बार, वो भी आधी रात में किसी लड़की ने मेरे वीडियो पे बहुत ही गंदा कमेंट लिख दिया था. मैं सुबह उठी एंड आई चेक्ड इट एंड आई डिलीटेड दैट कमेंट एंड आई डोंट इवन रिमेंबर व्हाट दैट कमेंट वाज. वो जैसे शायद ने किसी खुन्नस में लिख दिया हो, मे बी शी वाज अपसेट बिकॉज ऑफ समथिंग एंड शी रोट दैट कमेंट ऑन माय वीडियो. तो आई डोंट अप्रूव सच कमेंट्स बिकॉज आई फील
ये कमेंट सिर्फ मैं ही नहीं पढ़ती, बाकी लोग भी पढ़ते हैं, एंड इट इज नॉट हेल्दी फॉर देयर ब्रेन्स एंड माइंड्स एंड हार्ट, सो लेट्स नॉट अप्रूव सच थिंग्स. सो बी काइंड. नहीं कुछ अच्छा लग रहा है तो वो बताइए कि ये अच्छा नहीं लगा, बट तुम ऐसी दिखती हो, तुम्हें ये करना नहीं आता, तुम्हें वो करना नहीं आता, भैया हमें नहीं आता, हम सीख लेंगे, हमें पता है. डू नॉट टेल इन अ रॉन्ग वे, देयर इज अ वे टू एवरीथिंग. अगर आप अच्छे से बताओगे तो आई विल एक्सेप्ट इट, अगर आप अपने लहजे को चेंज करके बताओगे देन डूट देन इवन आई कैन ओपन माई माउथ एंड से अ थाउजेंड थिंग्स. तो यस, वो थोड़ा मेंटेन करना चाहिए. सो आई डोंट अप्रूव सच थिंग्स. Number 16 and the final question, advice to your Indian YouTubers. There are a lot of advice I can give, but एक चीज जो बोलना चाहूंगी मैं कि being an Indian content creator to every other content creator, be supportive. And if you are being vocal about something, then you should be supportive if you feel it is right. And if it is wrong, then you should be saying it that it is wrong. मैंने कई बार देखा है, if one is wrong and one is wrong, तो वो wrong के साथ भी लोग wrong wrong बोलना शुरू कर देते हैं. And if one is right, तो right के साथ कोई बोलने ही नहीं आता. Because I have seen कि content creators busy हो जाते हैं, how can they get those wonderful views on that negative thing? Because yes, this is how it works. ये तो कहावत है ना, अगर आपने 100 अच्छे काम किए तो ठीक है, अच्छे काम किए, बट आपने अगर एक खराब काम किया, people will remember you. So my advice would be support right and support your fellow content creators and stop being jealous or stop downgrading anyone. Because ऐसे भी मेरे videos देखे हैं जहाँ पे लोग एक content creator की content को ही टोटली वो कॉन्ट्रडिक्टरी वीडियो बनाएंगे एंड ऐसा दिखाएंगे, ओ यू शुड शी सेड दैट आई एम सेइंग दिस, शी सेड दैट आई एम सेइंग दिस. इट इज वेरी एविडेंट इन देयर वीडियो, दे मे नॉट टेक द नेम्स बट इट इज वेरी क्लियर दे आर डूइंग दिस. सो इट्स बेसिकली शैमिंग अनदर कॉन्टेंट क्रिएटर. स्टॉप डूइंग दिस बिकॉज आई हैव सीन दिस ओवर 1.5 ईयर्स. आई एम अ वेरी स्मॉल कॉन्टेंट क्रिएटर. आई रियली कीप माई सेल्फ अवे फ्रॉम ऑल द डर्टी पॉलिटिक्स. बट if I feel I need to give a push to someone, if I feel मेरे एक repost करने से किसी को थोड़ी help मिलेगी या मेरे comment लिखने से किसी को encouragement मिलेगा, I do that. And this is something which I expect every other content creators to do for each other. Because this keeps on going and this will allow the other small content creator to move on and keep doing the work she is doing or he is doing. So this is like the wholesome advice I would like to give every content creator, that be supportive and be supportive in a positive manner and make sure that aapki taraf se koi negativity na hai. So that was all about being an Indian YouTuber, and yes, I did love doing this tag video. But ek cheez jaane se pehle kahungi ki आपका ये सपोर्ट जो होता है, आप हमारे वीडियोस देखो. और हाँ, एक कंप्लेंट बहुत आती है लोगों की, मुझे तो नहीं आती बट जनरली आती है कि आप बहुत से एड्स डालते हो. तो एड्स इसलिए डालते हैं क्योंकि वो एड्स प्ले होते हैं तो एक छोटी इनकम बनती है यूट्यूबर की, बट वो इनकम इतनी नहीं होती है कि वो महल खरीद लेंगे आपके लिए. इट्स लाइक आप एक साल वो वीडियोस देखोगे हमारे, हम डालते रहेंगे कंटेंट, आप एक साल के बाद ही तब जाके एक छोटा अमाउंट बनता है और तब जाके कुछ पैसे मिलते हैं कंटेंट क्रिएटर को. मैं नॉर्मल ब्लॉगर्स इन ऑल की बात नहीं कर रही हूँ, जिनको स्ट्रेट एट द बैंक मिलियन मिलियन फॉलोअर्स या मिलियन मिलियन व्यूज मिल जाते हैं, उनकी बात नहीं कर रही मैं छोटे कॉन्टेंट क्रिएटर्स की बात कर रही हूँ. वीडियोज देखें आप, उनकी पूरी वीडियोज देखें, और हाँ प्लीज अगर एड्स प्ले होते हैं तो उन्हें भी पूरा देखें. नहीं देख सकते तो मत देखिए, बट लेट इट प्ले एट लीस्ट बिकॉज इट विल एड सम अमाउंट ऑफ रेवेन्यू टू देयर चैनल, और ये रेवेन्यू काम ही आएगी उन्हें. तो ये एक छोटी सी चीज बोलनी थी मुझे. और मेरे भी वीडियोज पर अगर एड प्ले होते तो प्लीज कंसिडर वॉचिंग. आई डोंट नो व्हाट एड्स यूट्यूब इज गोना प्ले, बट इफ यू डोंट माइंड डू वॉच देम बिकॉज यस इट विल एड सम रेवेन्यू. अब तक तो हमें कुछ नहीं मिला, हो सकता है फ्यूचर में कुछ मिले. तो ये थोड़ा थोड़ा जो बूंद बनेगा तभी तो जाके ये ग्लास पानी बनेगा जो मुझे बाद में कुछ टाइम के बाद मिलेगा.
सो लीविंग यू विद दैट वन ग्लास ऑफ वाटर, मैं आपको मिलूंगी अनदर वीडियो में विद सम मोर रिव्यू, सम मोर स्किन केयर. ऑल द क्वेश्चंस विल बी इन माय डिस्क्रिप्शन. अगर आपको इंटरेस्ट है ये टैग करने में तो डू टैग मी आफ्टर, इफ यू आर डूइंग इट आफ्टर वॉचिंग माई वीडियो. आई विल बी सून हियर. सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें @ranzi. टिल देन यू टेक केयर एंड आई विल सी यू इन माय नेक्स्ट वन.